Hi, I'm David Singh Raut and you are watching DW Wall Bharat Vlog YouTube channel. Today's topic is again कप सिरप. Yes guys, आज का जो टॉपिक है अगेन मैं कप सिरप की बात करूंगा जो ब्रांडेड कप सिरप है, सबसे अच्छा टॉप ब्रांड का कप सिरप है। और एक चीज मैं अगेन दोबारा बोलना चाहूंगा कि जब भी मेडिकल शॉप, केमिस्ट्री शॉप पे जाए, कोई भी भारत का कोई भी नागरिक, कोई व्यक्ति ये बोलिएगा कि भैया ब्रांड दवाइयां दीजिए, राइट, ताकि वो सही टाइम पे सही चीज जो प्रॉब्लम हो रही है शरीर पे वो ठीक हो जाए। सो गाइस, लेट्स गेट स्टार्टेड। सो मैं बता रहा था कि आज का जो टॉपिक है कफ सिरप अगेन, जो ब्रांडेड कफ सिरप है आप देख सकते हैं। इसमें एक तो ये साइज आता है 100 ml का और दूसरा छोटा साइज आता है ये वाला, और जिसका आप नेम देख रहे होंगे बेनिड्रिल के नाम से ये कफ सिरप ये रहा। और ये कफ सिरप लेने का फायदा ये कि सबसे बड़ी अच्छी बात तो क्या है कि ये ब्रांडेड है, टॉप ब्रांड कंपनी का है ये, ताकि इसमें जो हम पैसा खर्च करेंगे वो पैसे के हिसाब से हमारी जो प्रॉब्लम है खांसी वो तुरंत ठीक हो जाए 1 से 2 डोज के अंदर ही, राइट। अब इसमें जो बेनिफिट है इस कफ सिरप का, ये ड्राई कफ के लिए होता है कि सूखी खांसी जिसे हम कहते हैं, और सोर थ्रोट के लिए, राइट, जो खट्टा वट्टा डकार आता है उसके लिए होता है। और इसमें 2 तरह की 2 साइज आती है, एक तो ये 100 ml और दूसरा ये 60 ml का। एक चीज जरूर हमेशा मैं कहता हूं और दोबारा कहूंगा कि ब्रांडेड दवाई लेना सीखिए। और मैं एक एक ब्रांड का वीडियो अपलोड करूंगा, एक एक ब्रांड बताऊंगा सभी को, मेरे व्यूवर्स को। सो गाइस, ये जो कफ सिरप है ये डॉक्टर बेनिड्रिल डॉक्टर के नाम से है, ये इस तरह से लिखा हुआ है। और जो ये कंपनी है ये वाला, ये कफ सिरप मैं आपको बता दूं, ये है, एक बार स्टॉप कर दीजिए, रेडी। सो जब भी लें ब्रांडेड दवाइयां लें, इतना ही कहना चाहूंगा। जो भी मेरी मेडिकली यस वीडियो मैं बनाता हूं, यही मैसेज देने की कोशिश कर रहा हूं कि यार ठगे ना, दुकानदार ठगे ना। और जो भी, यार दुकानदार का तो काम है भाई पैसे कमाने के लिए बैठा हो सामने वाला, कोई कुछ भी दे सकता है वो, लेकिन हमें एक्टिव होना चाहिए और होना होगा जब भी लें अच्छी दवाइयां लें। सो गाइस, आज के लिए ज्यादा बड़ा मैसेज नहीं, यही बताना चाह रहा था कि खांसी का ये भी है जो टॉप ब्रांड का है, बेनिड्रिल के नेम से आता है कफ सिरप है ये। आज के वीडियो में इतना ही। अगर आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर करें, ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूं डायरेक्टली आप तक पहुंच जाए। बाकी आज के लिए इतना ही। विल मीट यू ऑन नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए गुड बाय, थैंक यू सो मच।